हेलो किड्स, टुडे टॉपिक हिंदी वर्णमाला। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अ से अनार, अनार बीमार में काम आए, खट्टा मीठा सबको भाए। आ से आम, सभी फलों का राजा आम, खट्टा मीठा ताजा आम। छोटी ई से इमली, इमली मुंह में पानी लाए, खाने को स्वादिष्ट बनाए। बड़ी ई से ईख, गन्ने को कहते हैं ईख, इसके सभी गुणों को सीख। छोटा औ से उल्लू, उल्लू रात को मौज उड़ाए लेकिन दिन में देख न पाए। बड़ा औ से ऊन, सर्दी में काम आती ऊन, शीत हवा से बचाती ऊन। री से ऋषि, तब करना है ऋषि का काम, तब करके पाते हैं धाम। ऐसे एक तारा मीरा ने बजाया, कृष्ण प्रेम को गीत सुनाया। ऐसे ऐनक, साफ साफ दिखाए ऐनक, धूप धूल से बचाए ऐनक। ओ से ओखल, गांव में ओखली देखी जाए, धान कूटने के काम आए। औ से औरत, माँ औरत है, दादी औरत, बहन भी औरत, नानी औरत। अंगार से अंगूर, अंगूर में मोती जैसा फल भरा है, इसमें मीठा जल। अह से कुछ नहीं। क से कबूतर, कबूतर एक पक्षी का नाम, खत पहुंचाना इसका काम। ख से खरगोश, प्यारा प्यारा है खरगोश, सबसे न्यारा है खरगोश। ग से गमला, गमले में फूल निराले, तितली इस पर डोरा डाले। घ से घड़ी, घड़ी हमें समय बताते हैं, ठीक समय से हमें उठाए। अंग से कुछ नहीं। च से चम्मच, चुन्नू चम्मच लेकर आओ, चम्मच से तुम चमचम खाओ। छ से छाता, छतरी मेरे मन को भाए, वर्षा से यह मुझे बचाए। ज से जहाज, जहाज चले सागर के जल में, मछली मोती नीचे तल में। झ से झंडा, झंडा देश की शान है, हम सबको मान है। य से कुछ नहीं। ट से टमाटर, लाल टमाटर मुंह में पानी लाए, सब्जी में डाला या सलाद बनाए। ठ से ठठेरा, जो बर्तन को बनाता है, ठठेरा वह कहलाता है। ड से डमरू, डमरू बाजे डम डम डम, बंदर नाचे छम छम छम। ढ से ढक्कन, ढक्कन से बर्तन ढकते हैं, चीज सुरक्षित रखते हैं। अड़ा से कुछ नहीं। त से तरबूज, तरबूज है कद्दू जैसा फल, बीज है काले लाल है फल। थ से थान,
थान से दूध निकाल कर लाओ, इसको पीकर स्वाद बनाओ। द से दवात। पहले थी दवात में शाही, लेकिन अब तो पेन में आई। ध से धनुष। धनुष से काम चलाते थे सब, बंदूक और तोप चलाते हैं अब। न से नल। नल से पानी बहता है, सबके घर में रहता है। प से पतंग। हवा में लहराते हैं पतंग, कितने सुंदर हैं इसके रंग। फ से फल। फल पानी से धोकर लाओ, स्वाद भी लो, स्वास्थ्य बनाओ। ब से बंदर। देखो एक मदारी आया, साथ में अपने बंदर लाया। भ से भालू। भालू नाच दिखाता है, सबका मन बहलाता है। म से मछली। मछली जल की रानी है, जीवन इसका पानी है। य से यज्ञ। यज्ञ होता है ऐसा जाप, जिससे कट जाते हैं पाप। र से रथ। राजा सवारी रथ कहलाई, राजाओं के मन को भाई। ल से लट्टू। लट्टू नाचे घूम घूम, बच्चे देखे झूम झूम। व से वक। वक बगुले को कहते हैं, जल के निकट यह रहते हैं। स से शरीफा। शरीफा तुम बाजार से लाओ, इसको खाकर स्वास्थ्य बनाओ। स से षटकोण। खाली मत बैठो, कुछ तो करो, षटकोण बनाकर रंग भरो। स से सपेरा। सपेरा बीन बजाता है, सांप का नाच दिखाता है। ह से हवाई जहाज। हवाई जहाज आकाश में उड़ता जाए, हम देश विदेश का सैर कराएं। छ से क्षत्रिय। रणभूमि में जो कौशल दिखाए, वह योद्धा क्षत्रिय कहलाए। त्र से त्रिशूल। त्रिशूल है लड़ने का हथियार, शत्रु पर करता है वार। ज्ञ से ज्ञानी। ज्ञानी की बातें जो बतलाता है, बच्चे वो ज्ञान की कहलाता है।